नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आयुर्वेद आरोग्य औषधि चैनल के एक और नए एपिसोड में। दोस्तों, बदलते मौसम के साथ ही सर्दी, खांसी, जुकाम, गले की खराश, बुखार जैसी प्रॉब्लम्स बढ़ जाती हैं। आजकल तो हम में से ज्यादातर लोग इन आम बीमारियों के लिए भी बार बार हेवी एलोपैथिक मेडिसिन या एंटीबायोटिक्स का ही सहारा लेते हैं, जिनके गंभीर साइड इफेक्ट्स तो होते ही हैं, साथ ही ये हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी को भी कमजोर कर देते हैं। दोस्तों, सर्दी जुकाम के सबसे आम लक्षण ये सब होते हैं, जैसे कि नाक बंद होना या नाक से पानी आना, गले की खराश, बार बार छींक आना, थकान, मांसपेशियों में दर्द, भूख कम लगना, खांसी, सिर दर्द और ठंड लगने के साथ साथ हल्का बुखार होना आदि। इन सब लक्षणों से छुटकारा पाने के लिए हमारे आयुर्वेद ने हमें कई अनमोल नुस्खे दिए हैं। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस बहुत ही आम सर्दी और खांसी के बारे में थोड़ा और डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं और हम इसे आयुर्वेद के माध्यम से कैसे ठीक कर सकते हैं वो भी जानेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल आयुर्वेद आरोग्य औषधि को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें और हमारी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकन को भी दबाएं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों और फैमिली के साथ इसे शेयर और लाइक भी जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। आयुर्वेद और खांसी और जुकाम। दोस्तों, आयुर्वेद में इसे प्रतिशय के रूप में जाना जाता है, जो बेसिकली कफ दोष में गड़बड़ी के कारण होता है, लेकिन इसमें अन्य त्रिदोष भी शामिल हो सकते हैं, जैसे कि वात दोष में सूखी खांसी, थोड़ा बलगम या म्यूकस डिस्चार्ज, कर्कश आवाज, सिर दर्द और बहती नाक जैसे लक्षण होते हैं। पित्त दोष में बुखार, गले की खराश और नाक बंद होना आदि होते हैं। कफ दोष में गाढ़ा बलगम, सिर दर्द और सिर में भारीपन रहता है। दोस्तों, आयुर्वेद के अनुसार सर्दी और जुकाम का असली कारण हमारी कमजोर पाचन अग्नि होती है। ठंड या बारिश के मौसम में बाहर जैसे जैसे तापमान कम होने लगता है, वैसे ही हमारे अंदर की प्रतिरोधक क्षमता भी कम होने लगती है। और जब हमारे शरीर की कमजोर अग्नि हमारे विषाक्त पदार्थों, जिन्हें अमा या टॉक्सिन्स कहते हैं, को जलाने में विफल रहती है, तो यही टॉक्सिन्स फिर हमारी बॉडी के माइक्रो चैनल्स में जमा होने लगते हैं और हमारे लंग्स या फेफड़ों की ब्रोंकियल ट्यूब्स को बंद कर देते हैं। इसी टाइम पर हमारे शरीर के त्रिदोषों में से कफ इस अमा या टॉक्सिन्स के साथ मिलकर बलगम या म्यूकस बनाता है। दोस्तों, आयुर्वेद एलोपैथी के जैसे लक्षणों को दबाने की कोशिश नहीं करता है, बल्कि ये शरीर में असंतुलन के मूल कारणों की जांच और उनका इलाज करता है। शायद आप में से ज्यादातर लोगों को इस वीडियो में आगे बताए जाने वाले घरेलू नुस्खे बहुत ही मामूली या सिंपल लग सकते हैं, और वास्तव में ये सिंपल हैं भी, क्योंकि आयुर्वेद का मानना है कि हमारा शरीर स्वाभाविक रूप से बहुत इंटेलिजेंट होता है और हमें बस इसके साइंस को समझकर इसे प्रॉपर सपोर्ट देने की जरूरत होती है, जिससे हमारी बॉडी अपने आप ही अपने स्टेट ऑफ ऑप्टिमम हेल्थ में वापस पहुंच जाती है। तो चलिए दोस्तों, अब हम कुछ ऐसे ही सिंपल आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों के बारे में जानने की कोशिश करते हैं, जो कि हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं और हमारे लंग्स की हेल्थ को भी इम्प्रूव करके हमें सर्दी और जुकाम से बचाते हैं। पहला, वसका। दोस्तों, आयुर्वेद में वसका जड़ी बूटी का उपयोग ब्रोंकियल इन्फेक्शंस को ठीक करने के लिए किया जाता है, जहाँ बलगम या म्यूकस गाढ़ा और चिपचिपा हो जाता है। आप 2 ग्राम वसका पाउडर को गर्म पानी के साथ पी सकते हैं। सांस लेने में तकलीफ होने पर आप 5 ml ताजे वसका के रस को 2.5 ml अदरक के रस और 1 चम्मच शहद के साथ ले सकते हैं, जिससे आपको तुरंत ही आराम मिलेगा। दूसरा, आंवला। दोस्तों, आंवला विटामिन सी, एंटीऑक्सीडेंट्स और पॉलीफिनॉल्स जैसे कि गेलिक एसिड, इलाजिक एसिड, ल्यूटियोलिन, कोरिलाजिन आदि से भरपूर होता है। ये सभी हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं और फ्री रेडिकल डैमेज को भी कम करते हैं। आप हर सुबह 30 ml आंवले का रस पी सकते हैं या इसके ताजे फल का सेवन भी कर सकते हैं। दोस्तों, आंवले के पाउडर को शहद के साथ दिन में 2 से 3 बार लेने से लंबे समय से मौजूद सूखी खांसी ठीक हो जाती है। तीसरा, हल्दी। दोस्तों, हल्दी वाला दूध जुकाम में काफी फायदेमंद होता है, क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेजी से आराम मिलता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण होते हैं जो कि इन्फेक्शन से लड़ते हैं। हल्दी की एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज सर्दी, खांसी और जुकाम के लक्षणों में बहुत आराम पहुंचाते हैं। चौथा, तुलसी। दोस्तों, सर्दी खांसी होने पर आप अपनी चाय में पवित्र तुलसी के पत्ते और बराबर मात्रा में सूखे अदरक के पाउडर को शामिल करें, जो इसमें बहुत आराम देते हैं। आप चाहें तो इसे दिन में 3 बार थोड़ा दूध और चीनी डालकर भी पी सकते हैं। पांचवा, अदरक। दोस्तों, अदरक गर्म होता है जो वात और कफ को कम करता है। आप 1 लीटर गर्म पानी में ताजे अदरक के कुछ टुकड़े, 2 चुटकी दालचीनी पाउडर और थोड़े इलायची के दाने डालें। फिर इस मसालेदार पानी को एक थर्मस में भरें और ये पानी दिन भर पिए। यह आपकी बंद नाक
को खोलकर आपकी सर्दी और खांसी को जल्दी ही ठीक कर देगा और आपकी पाचन अग्नि में भी सुधार करेगा। दोस्तों, ताजे अदरक के रस को जब पाइनएप्पल के जूस के साथ मिलाकर पिया जाता है तो ये एक नेचुरल फ्लू शॉट की तरह काम करता है। आप इसे दिन में 2 बार पी सकते हैं। छठा, काली मिर्च। दोस्तों, सर्दी होने पर जब आधा टीस्पून काली मिर्च के पाउडर को थोड़े से गुड़ या देसी घी के साथ दिन में 2 बार लिया जाता है तो इससे जल्दी आराम मिलता है। सातवां, लहसुन। दोस्तों, बहती नाक में लहसुन जो गर्म होता है एक टॉप घरेलू उपचारों में से एक है। आप इस जड़ी बूटी को अपनी दाल और सब्जी में मिलाकर खा सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब कुछ लाइफस्टाइल टिप्स के बारे में भी जानने की कोशिश करते हैं जो सर्दी जुकाम होने पर बहुत लाभकारी होते हैं। पहला, दोस्तों जितना हो सके गर्म पानी पिए, जिससे कि आपके गले में जमा कफ खुल जाएगा और आप बेहतर महसूस करेंगे। आप चाहें तो गर्म पानी और नमक के गरारे भी कर सकते हैं जो कि खांसी जुकाम में आपके गले को काफी राहत देता है। ये एक बहुत ही पुराना नुस्खा है। दूसरा, दोस्तों सर्दी जुकाम होने पर आप अपनी चाय में अदरक, तुलसी और काली मिर्च मिलाकर पी सकते हैं। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुकाम में काफी राहत मिलती है। तीसरा, भाप लेना। दोस्तों, अगर आपकी नाक बंद हो तो आप राहत पाने के लिए भाप ले सकते हैं। इसके लिए आप एक बड़ी कटोरी गर्म पानी में नीलगिरी के तेल की कुछ बूंदे मिलाएं। फिर कुछ मिनट के लिए अपने सिर को उस कटोरे के ऊपर थोड़ी दूर रख के अपने सिर और कटोरे को एक तौलिए से ढक दें। दोस्तों, इस बात का ध्यान रखें कि पानी इतना गर्म ना हो कि भाप आपके चेहरे को जला दे। चौथा, जो लोग सर्दी से संक्रमित हैं उनसे दूर रहें। पांचवा, एक संतुलित आहार खाएं और पर्याप्त रेस्ट लें। खाना खाना ना छोड़ें और ना ही ज्यादा खाना खाएं। हमेशा ताज़ा और सुपाच्य भोजन ही करें। अपनी डाइजेशन और पाचन अग्नि को इम्प्रूव करने के लिए समय पर लंच और डिनर खाएं। दोस्तों, सर्दी जुकाम होने पर उपवास या फास्टिंग ना करें क्योंकि ऐसा करने से हमारे शरीर की इम्यूनिटी कम हो जाती है और हमें इन्फेक्शन होने की अधिक संभावना रहती है। छठा, नवजात बच्चों को सर्दी और खांसी होने पर एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन से उन्हें बचाने के लिए इस दौरान आप शहद, अदरक, तुलसी, गर्म पानी आदि का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इन्हें हमेशा छोटी खुराक में ही दें। सातवां, आइसक्रीम और दही जैसे ठंडे खाद्य पदार्थों से दूर रहें। दोस्तों, इस टाइम पर आप टमाटर, बैगन और केला खाने से भी बचें क्योंकि ये ठंडे खाद्य पदार्थ होते हैं जो शरीर की अग्नि को धीमा करते हैं। सर्दी खांसी के रोगी को कोल्ड ड्रिंक्स, कैंडीज, आइसक्रीम्स, चीनी और व्हाइट रिफाइंड फ्लावर या मैदे से बने सभी उत्पादों से भी बचना चाहिए। आठवां, जहां तक हो अपने आप को अंदर से गर्म रखने की कोशिश करें। इसके लिए आप अपने किचन में मौजूद मसालों का उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि जीरा, जो कि शरीर में जमा अमा या टॉक्सिन्स को जलाने के लिए एक बेहतरीन मसाला माना जाता है। आप गर्मी पैदा करने वाले मसालों जैसे कि काली मिर्च और धनिया का भी यूज कर सकते हैं। आप लौंग को दूध के साथ उबाल के वो भी पी सकते हैं। नौवां, सर्दी जुकाम होने पर केक्स और मिठाई आदि से दूर रहें क्योंकि इनको पचाने के लिए अधिक अग्नि की आवश्यकता होती है। अगर मीठा खाते हैं तो अपने मेटाबॉलिज्म को बढ़ाने के लिए आप तेज पत्ते, दालचीनी और इलायची आदि के साथ ही चीनी का उपयोग करें। 10वां, समय पर सोएं। अगर पॉसिबल हो तो रात 10 बजे तक सो जाएं। दोस्तों, एक आरामदायक नींद हमारे शरीर में आवश्यक ऊर्जा या ओजस का निर्माण करती है जो हमारे रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाती है। 11वां, सर्दी जुकाम या बुखार होने पर पसीना आना बहुत लाभकारी होता है, इसीलिए सोते वक्त अपने शरीर को कवर करके ही सोएं। 12वां, अपने सिर और पैरों को गर्म रखें। रात को सोते वक्त गुनगुने तिल के तेल से अपने पैरों के तलवों की मालिश करें। 13वां, सर्दी जुकाम होने पर शलभासन, भुजंगासन, धनुरासन, हस्तपादासन, विपरीत करनी और योग निद्रा जैसे योग आसन करना भी बहुत लाभकारी होता है। 14वां, सर्दी खांसी होने पर च्यवनप्राश, कसा अमृत, त्रिकटु चूर्ण और त्रिफला चूर्ण आदि का नियमित सेवन करना भी हमारी अग्नि को बढ़ाकर हमारी इम्यूनिटी को भी बढ़ाते हैं। दोस्तों, आशा है कि आज के इस वीडियो के जरिए आप अब इस सर्दी और खांसी से लड़ने में और भी सक्षम होंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल आयुर्वेद आरोग्य औषधि को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब भी जरूर करें। आयुर्वेद आरोग्य औषधि चैनल से जुड़े रहने के लिए आपका धन्यवाद।